हेलो वेलकम बैक फ्रेंड्स। आज मैं आप लोगों के साथ बात करने वाला हूँ एक पीसी बिल्ड के बारे में जो 15,000 के अंडर आता है। इसमें आपको मॉनिटर और एसेसरीज भी साथ में मिल जाती हैं। साथ में आपको आपका पीसी तो मिलता ही है। इसमें आपको जो है काफ़ी अच्छे जो है स्पेक्स भी देखने को मिलते हैं। मतलब गेमिंग तो नहीं कह सकते, आपके जनरल वर्क पर आप एक स्टूडेंट हैं या फिर आप एक ऑफिस में काम के लिए चाहते हैं तो ये पीसी बिल्कुल बेस्ट है। और इसमें जो है पूरे आप अपग्रेड भी कर सकते हैं अगर आपको फ्यूचर में नीड हो तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज ये एक वर्चुअल पीसी बिल्ड है। इसमें मैं आपको पार्ट्स सजेस्ट करूंगा और उन पार्ट्स को कैसे असेंबल करना है उनका जो है मैंने वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, और किस तरीके से उसमें विंडोज़ इंस्टॉल करनी है उसका भी वीडियो डाल दिया है, आप देख लीजिए डिस्क्रिप्शन में जाके। तो चलिए मैं जो है आपको पार्ट्स बताना शुरू करता हूँ। और इसमें मैंने जितने भी कंपोनेंट्स यूज़ करे हैं वो सब आपको अमेज़ॉन पे बहुत आराम से अवेलेबल हो जाएंगे, आप वहाँ से मंगा सकते हैं। और अगर आपको कोई दिक्कत हो तो आप मेरा ईमेल आईडी पे जो है मुझे मेल करके पूछ सकते हैं, और कमेंट सेक्शन तो है ही। तो चलिए शुरू करते हैं। तो बात कर लेते हैं ये पीसी कौन सी जनरेशन पे बेस्ड होगा। तो ये पीसी जो है आपकी इंटेल की 3rd जनरेशन पे बेस्ड होगा, यानी LGA 1155 सॉकेट वाला एक पीसी होगा। और इसमें कंपोनेंट्स उसी हिसाब के यूज़ होंगे, मतलब प्रोसेसर जो है वो 3rd जनरेशन का ही यूज़ होगा इसमें। बात की जाए इस बिल्ड में कौन सा मदरबोर्ड यूज़ हो रहा है, तो इस बिल्ड में यूज़ हो रहा है जेब्रोनिक्स का H61 मदरबोर्ड। ये आपको DDR3 रैम स्लॉट के साथ आता है, LGA 1155 CPU सॉकेट के साथ आता है, साथ में PCI Express into 16 सॉकेट के साथ आता है। इसमें आपको जो है इंटेल H61 एक्सप्रेस चिपसेट पड़ा हुआ है, और ये आपके जो है जितने भी 3rd जनरेशन के प्रोसेसर हैं उनके साथ अच्छे से कंबाइन हो जाता है। बात की जाए इस मदरबोर्ड के प्राइस के बारे में, तो ये आपको 3,529 रुपये का अमेज़ॉन पे अवेलेबल है, आप जाके ले सकते हैं। मैंने जितने भी कंपोनेंट्स बिल्ड में यूज़ करे हैं उन सब का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। बात की जाए प्रोसेसर के बारे में, तो इस बिल्ड में मैंने यूज़ किया है इंटेल का i3 3rd जनरेशन वाला CPU जो कि है 3240। ये 3.4 गीगाहर्ट्ज़ की क्लॉक स्पीड के साथ आता है, और उसके साथ फैन फ्री मिलता है, तो आपका फैन का खर्चा भी बच जाता है। बात की जाए इस CPU की प्राइस के बारे में, तो ये आपको 2,670 रुपये का अमेज़ॉन पे अवेलेबल है, आप जाके ले सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। बात की जाए रैम के बारे में, तो इसमें मैंने रैम यूज़ किया हाइनिक्स की 4GB DDR3 1600 मेगाहर्ट्ज़ वाली रैम। बात की जाए इस रैम के प्राइस के बारे में, तो आपको लगभग 1200 रुपीज़ के अमेज़ॉन पे मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाके ले सकते हैं। बात की जाए स्टोरेज की, तो इसमें मैंने यूज़ की है कंसिस्टेंट की 500 GB की हार्ड डिस्क, जो आपको 1600 रुपीज़ के अमेज़ॉन पे मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। जो मैंने इसमें पावर सप्लाई यूज़ की है वो यूज़ की है लैपगेट की 450 वॉट की पावर सप्लाई। आप कोई भी पावर सप्लाई यूज़ करते हैं, इसका प्राइस 600 रुपीज़ है अमेज़ॉन पे, आप जाके ले सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में। अब बात की जाए कैबिनेट की, तो मैंने इसमें एक बेसिक कैबिनेट यूज़ किया है जो आपको अमेज़ॉन पे 1700 रुपीज़ का आराम से मिल जाएगा, और लोकल मार्केट में देखेंगे तो आपको 1000 रुपीज़ का आराम से मिल जाएगा। आप जो है ले सकते हैं कहीं से भी, अमेज़ॉन से अगर लेना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगर आपको जानना है कि इन सब चीज़ों को कैसे असेंबल करना है एक एक चीज़ को, तो आप जो है नीचे डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। मैंने एक वीडियो ऐड कर दी है जिसमें जो है काफ़ी आराम से बताया गया है कि किस तरीके से एक एक पार्ट को असेंबल करना है, तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। और अगर आपको विंडोज़ इंस्टॉल करना भी देखना है कि किस तरीके से इंस्टॉल करना है असेंबल करने के बाद, तो उसका भी मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। कि चाहे आप इसमें कौन सा मॉनिटर यूज़ करते हैं कि आपका बजट जो है 15,000 के अंदर ही रहे सब मॉनिटर और एक्सेसरीज़ को मिला के, तो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं एंटर का 15.4 इंचेस का SVGA मॉनिटर। ये एक VGA के साथ आता है, मतलब VGA इनपुट के साथ आता है। इसमें रिस्पॉन्स टाइम आपका 3 मिलीसेकेंड है और 75 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है। ये आपको 3700 रुपीज़ का फ्लिपकार्ट पर आराम से मिल जाएगा, आप जाके देख सकते हैं, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। बात की जाए आप कौन से कीबोर्ड माउस यूज़ कर सकते हैं इस बजट के साथ, तो आप यूज़ कर सकते हैं फ्लोराइट के मैजेस्टिक बास्केट वायर्ड USB कीबोर्ड माउस का कॉम्बो है ये आपको 500 रुपीज़ का फ्लिपकार्ट पे आराम से मिल जाएगा, आप जाके देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में। बात कर लेते हैं आपको इस पीसी में कौन सी विंडोज़ डालनी चाहिए, तो आपको इस
इसमें जो है विंडो 10 64 बिट्स डालनी चाहिए, वो बहुत बढ़िया चलेगी इसमें। अब बात कर लेते हैं हार्डवेयर अपग्रेड की। तो आप इसमें जो है कोई भी 3rd जनरेशन का CPU अपग्रेड कर सकते हो। साथ ही के साथ अगर आप इसमें एक ग्राफिक कार्ड लगा देते हैं तो ये गेमिंग PC में तब्दील हो जाएगा। वैसे भी आपको अभी भी थोड़ी बहुत गेमिंग कराएगा, जैसे आप GTA 4 जो है लोएस्ट सेटिंग्स पे चला सकते हो। आपको इसमें GTA San Andreas 4 यानी जितने भी गेम है वो सब चलेंगे आपके। अगर आप इसमें ग्राफिक कार्ड लगा लेते हो तो आप ये मॉडर्न डे गेम्स जैसे आपके GTA 5 वगैरह हो गए वो भी चल जाएगा इसमें। अब बात कर लेते हैं इस PC में आप क्या क्या काम कर सकते हो। तो ये बेसिकली मैंने जो है आप इसमें सारे टास्क कर सकते हो बजट में है कि मतलब 15,000 रुपये में आप, ऐसा मेरे हिसाब से कोई काम नहीं है जो आप इसमें नहीं कर सकते। चलिए मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में। अगर आप ये PC बना रहे हैं तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, और साथ में अगर आपको मेरी कुछ मदद चाहिए तो अभी आप ज़रूर कमेंट्स में मेंशन कर दीजिएगा। मैं आपकी कुछ मदद अगर कर सकूँगा तो करूँगा। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।